दुनिया में सबसे ज्यादा दौलत उसके पास है जिसकी माँ जिंदा है। नंबर 2, लबों पर उसके बद्दुआ नहीं होती, बस एक माँ है जो कभी खफा नहीं होती। नंबर 3, माँ बेशक पढ़ी लिखी ना हो, पर दुनिया में हर जरूरी बात हम माँ से ही सीखते हैं। नंबर 4, माँ सबकी जगह ले सकती है, लेकिन माँ की जगह कोई नहीं ले सकता। नंबर 5, जब हमें बोलना नहीं आता था तो हमारी माँ बोले बिना समझ जाती थी, और आज हम हर बात पर कहते हैं, छोड़ो माँ, आप नहीं समझोगी। नंबर 6, इंसान कितना बड़ा भी हो जाए, लेकिन माँ की जरूरत हमेशा रहती है। नंबर 7, माँ के बगैर